से बेगाने हैं, देखो हुए हम तो हवा। दिल के किनारे ख्वाबों के नीचे है खोया खोया अपना जहां। मैं लापता, तू लापता। हाँ, सो कल्चरल कमिटी से फाल्गुनी रामवा ने क्या बोलना था? वाह, बोल, तू भी बोल। नहीं हवे यार पति की ना ना, तू भी बोल। नहीं बोल। पति की पति की? हाँ। अल्लाह यार, ना ना ना। I don't like it. ये महाराजा बने क्या? हाँ। ये महाराजा बने हाँ ये जिद है मेरी, तुझको ही सोचे। इस रात के अंधेरे में इतना खो चुका हूँ, इस रात के अंधेरे में इतना खो चुका हूँ कि तन्हाई भी पता भूल गई। कब सोई तारे कब जागे, हम भूले हैं कि कब क्या हुआ। मैं लापता, तू लापता। होशो हवा है लापता। ले रहे थे सांसें, जिंदा नहीं थे कभी हम। दिल ये तुझको देके धड़कन से वाकिफ हुए हम। हाँ तुझ में ही गुम है, तुझ में ही खोए, अब दर से तेरे जाना कहाँ। मैं लापता, तू लापता। होशो हवा है लापता। To introduce our MES. It is basically the program is regarding the exchange of culture and of education under the यस गाइस, अभी 11 बजे 11 बज 11 बज गए हैं। रात के 11 बज गए। यस, पुलाव अच्छा है, सब्जी भी अच्छी है और पराठे वो खाखरे जैसे એક પનીર લીધું તો એ પડી ગયું આમાં બધા બહુ પનીર છે
You can have. रायता मेरे को खाने का मन नहीं राम भाई ओ रिदम बाली व्हाट्स अप गाइस, बहुत बढ़िया। सब्सक्राइब टू माय चैनल। सॉरी काफी मजा आ रहा है गाइस। हाँ गाइस और मैं चाहता हूँ कि अगले साल जो हमारे जूनियर्स हो हाँ वो नॉर्थ ईस्ट जाए हमारे साथ। जम्मू ले चलूंगा भैंस। पक्का बहुत भाई मजा है, जेन्युइन बहुत मजा है, बिल्कुल जेन्युइन। जेन्युइन रीजन पुलाव और पनीर बहुत ज्यादा बढ़िया है। सीरियस और पनीर थैंक यू, लेकिन 10 से 12 घंटे के बाद खाना दिया। ये तो भाई बाय बाय टेस्टी ज्यादा है। ये अगली बार पता नहीं भूख के बारे भूख की SMS वजह के बंदे से हैं, अगली ऐसे बार ही लगे। ध्यान दे। ए यार आओ तो ना कर हाय आंचल हाय स्वयं हाय अपना नमस्कार गाइस। सार्कास्टिक सार्कास्टिक ठीक છે મેકજી ભાઈ ઠીક છે मटर गश्ती खुली सड़क में तगड़ी तड़क भड़क में ओले गिरे सुलगते से सड़क में छतरी न थी बगल में आया ही ना अकल में कि भागे हम अभी हम अकड़ में तो सोचा फिर गीला हुआ है जो सुखाना हो चाहे सदाना या मर्दाना आपको बोलना होगा कि कौन चेयर पे बैठेगा। अभी टास्क ऐसा है कि म्यूजिक बजेगा जो अच्छा है। फिर देख गई झांसा है वही मुझे फांसा चिरकुट जिंदगी यू नो तू ही है वो उड़ जा कचौरी कचौरी हाँ कचौरी हो खाड़े विच डांग खड़ के हो खाड़े विच डांग खड़ के उथे हो गई लड़ाई भारी अर्जन वैली ने हो अर्जन वैली ने हो पैर जोड़ के गंडासी मारी अर्जन वैली ने हो पैर जोड़ के गंडासी मारी पप्पा ने परिता करनी
सूरज की बाहों में अब है ये जिंदगी, किरणें हैं सांसों में, बातों में रोशनी। सूरज की बाहों में अब है ये जिंदगी, किरणें हैं सांसों में, बातों में रोशनी। जो ही बदली दिल की ताल है। गुड मॉर्निंग गाइस, तो आज मैं आपको लेके चल रही हूँ। So this is Project Follow me. आया एक ख्याल है, Nearly 10 to 15 minutes का ट्रैक है। ऊपर जाके ट्रेन शुरू होगी। आते हमें जिंदगी एक बार, क्यों न करे खुल के हम इसका प्यार, जाने किसका है हमें इंतजार, कि जिंदगी यही है और यही जो थी कल तक बस एक आरज़ू, वो ही पा गए हैं मैं और तू। थामे हम हाथों में यूं ही हाथ, शहर दिल में घूमेंगे साथ साथ, सारे सारे दिन सारी सारी रात, बरस रही है एक खुशी हर कहीं। सूरज की बाहों में अब है ये जिंदगी, किरणें हैं सांसों में, बातों में रोशनी। सूरज की बाहों में अब है ये जिंदगी, किरणें हैं सांसों में, बातों में रोशनी। सपने जो बन सके, उसी जिंदगी को कहो जिंदगी, नए नए रास्ते जो चुन सके, उसी जिंदगी को कहो जिंदगी। पल पल में चलती हो, झूम के चलती हो, वो है जिंदगी।